यह मुल्तानी कंपनी का कोका कफ लोजेंजेज है जो कि खांसी को ठीक करने का काम करता है। इसके अंदर तुलसी, पुदीना, अदरक, वसाका इत्यादि मिला हुआ है जो कि आयुर्वेदिक औषधि है। इसका इस्तेमाल करने का तरीका है दिन में 3 या 4 बार इसको चूस करके ले सकते हैं और ये आयुर्वेदिक औषधि है। गले में खराश हो वो भी सही हो जाएगा, खांसी आ रही हो वो भी ठीक हो जाएगा।